Oh there! Hey there! This is Roog Night, damn it, and I am back. I know ये गेटअप आपने मेरा बहुत ज़्यादा देखा होगा मेरी वीडियोस के अंदर और कुछ मेरी तस्वीरों के अंदर. मैंने कहा यार मैं आता तो वैसे भी हूँ थोड़े थोड़े चंक्स में, तो मैंने कहा वाई नॉट मैं अपनी वीडियोस में भी आता था. आज की वीडियो में मैं जो चीज़ अनबॉक्स करने जा रहा हूँ वो चीज़ मुझे बचपन से बहुत ज़्यादा पसंद थी और मेरी ख्वाहिश हुआ करती थी जब मैं छोटा था कि यार इसके सेट मेरे पास क्यों नहीं है. मेरे कुछ कज़न्स के पास होते थे, मेरे कुछ दोस्तों के पास होते थे, उनके घर जाके मैं वो खेला करता था. बट ड्यू टू सम फाइनेंशियल रीजन आई couldn't afford them. But शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह now I can and I bought one before और ये मेरी सेकंड बाय है. बेसिकली वो चीज़ है लेगो. जी हाँ, मैं लेगो का बहुत बड़ा शौकीन हूँ. ब्लॉक्स बिल्डिंग का बचपन से बहुत ज़्यादा शौकीन हूँ. कौन नहीं होता यार, हर छोटे छोटे बच्चे. आजकल का मुझे नहीं पता, लेकिन हमारे ज़माने में ये चीज़ बहुत ज़्यादा कमाल किस्म की समझी जाती थी कि यार आप ब्लॉक्स बिल्ड करके कुछ भी बना सकते हो. उस वक्त जो भी आपकी इमेजिनेशन थी, जो भी आपकी क्रिएटिविटी थी, वो आप इसके थ्रू जो थे पूरी कर सकते थे. तो मैं कभी रोबोट बना लेता था, कभी कोई कैसल बना लेता था, कभी कोई कार बना लेता था, कभी क्या तो कभी क्या. ठीक है. और सबसे बुरी चीज़ ब्लॉक से ये होती थी जब ब्लॉक कोई आपकी टांग के नीचे आता था, पैर के नीचे आता था. ओए होए होए होए, तब जो दर्द होती थी, उफ. तो खैर एनीवेज, तो या ये भी ब्लॉक्स ही हैं. लेगो ब्लॉक्स बिल्डिंग में सबसे ज़्यादा पायोनियर और सबसे बड़ी कंपनी समझी जाती है. और इसके जो सेट्स हैं, लेगो सेट्स हैं, वो आलमोस्ट हर एक फ्रेंचाइज के आते हैं. हर एक फॉर एग्जांपल मार्वल से हैं, हैरी पॉटर से हैं, लॉर्ड ऑफ द रिंग्स से हैं, गेमिंग के हैं, उनके अपने हैं, आइडियाज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं. इससे पहले मैंने लेगो का हैरी पॉटर का हॉगवर्ट्स का सेट ख़रीदा था. वो पूरा हॉगवर्ट्स का कैसल था, इतना बड़ा कैसल था कि वो हमने बनाया और उसको कहीं भी रखने की जगह नहीं थी. तो उसको फिर हमने आधा ब्रेक किया कि आधा जो है अभी भी मैंने वो सामने पड़ा हुआ है मेरे शोकेस में, मैंने वो रखा हुआ है. तो उसकी बारी फिर कभी आएगी. और फ़िलहाल मैं जो चीज़ करने जा रहा हूँ वो लेगो आइडिया सीरीज़ की है. ये देखें, इट्स अ शिप इन अ बॉटल. ठीक है. ये एक बहुत ही खूबसूरत किस्म की शिप है जो कि उन्होंने बॉटल में दी हुई है और उसके नीचे उन्होंने वो वाटर का इफ़ेक्ट भी ब्लॉक्स के ज़रिए ही दिया हुआ है. मतलब हाउ कूल इज़ डैट. ऊपर से कॉर्क भी है. ये चीज़ आई नो, ये इसके पीसीज जो हैं ये अच्छे खासे पीसीज हैं इसके. मैं आपको बताता हूँ. हाँ, 962 पीसीज हैं इसके. ठीक है. और मुझे ये पता है कि ये जो चीज़ है ना, ये एक दिन में बनने वाली नहीं है. तो इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम. यहाँ पर मेरे जो हैं आज कज़न्स भी आए हुए हैं, छोटे छोटे कज़न्स आए हुए हैं, उनके साथ मिलके मैं ये चीज़ बनाने लगा हूँ और साथ मेरा भाई भी होगा. तो लेट्स सी कितना बनता है. तो आई होप आप वो वीडियो सारी देखेंगे. मैं कोशिश करूँगा उसको जितनी शॉर्ट कर सकता हूँ शॉर्ट कर दूँ, जितनी फास्ट कर सकता हूँ फास्ट कर दूँ, ताकि आप लोग बोर ना हो जाएँ. पीछे हल्का सा म्यूज़िक लगा दूँगा, आराम से बैठें, कोई रोटी छोटी पकड़ें, कोई सालन पकड़ें, कोई चिप्स पकड़ें, कोई बोतल पकड़ें, बैठें, देखें आराम से. 1 घंटा ये जो है ना आपने मेरे साथ गुजारना है. ठीक है. आई होप यू विल एंजॉय. लेट्स मूव ऑन.
सो फाइनली ये शिप में हम बना चुके हैं। ओवर द कोर्स ऑफ 1 वीक ये शिप बनी है और आज भी मैं उसी गेटअप में बैठा हुआ हूँ बेसिकली। तो यस, ये आप देख सकते हैं मतलब यार हाउ कूल इज़ डैट कि उन्होंने नीचे वाटर क्रिएट किया है और इतना कमाल किस्म का ये शिप लग रहा है। कॉर्क है और साथ ही उन्होंने ये इसकी बेस दी है, इसके अंदर एक कंपास दी है जिसकी वजह से आप जो है डायरेक्शन जो है मालूम कर सकते हैं। सो दिस इज़ इट। सो आई गेस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो डू गिव इट अ लाइक, ठीक है, प्लस अल्ट्रा दैट सब्सक्राइब बटन, और इस वीडियो को शेयर करें। अगर मेरे से कोई गलती कोताही हो गई है तो माफ़ी का तलबगार। आपसे मैं फिर मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में। आदियोस।